ओम शांति। चलिए अगले कुछ पल अपने आंतरिक जगत की यात्रा में बिताते हैं। मेडिटेशन या ध्यान का अर्थ ही है अपने भीतर के संसार की ओर मुड़ना। आज हम आत्मा के मुख्य गुण प्रेम का अभ्यास और अनुभव करेंगे। आरामदायक आसन पर बैठ जाएं या फिर कुछ भी कार्य आप कर रहे हैं तो उसे करते रहें और थोड़ा जागृत हो जाएं, जागरूक हो जाएं और अपने मन और बुद्धि को वर्तमान पल में स्थित कर लें। शरीर की समस्त ऊर्जा को अपनी प्रकृति के मध्य केंद्रित करें। धीरे धीरे महसूस करें कि मैं शरीर से न्यारी चैतन्य शक्ति हूं। मैं आत्मा हूं, ज्योति स्वरूप हूं, एक चमकता हीरा हूं, प्रकाश पुंज हूं। मुझ आत्मा में असीम गुणों और शक्तियों के भंडार हैं। मैं प्रेम स्वरूप आत्मा हूं। प्रेम ही मुझ आत्मा का असली स्वभाव है। मोह करना, किसी से मोह लगाना मेरा स्वभाव नहीं। अक्सर हम मोह और प्रेम के अंतर को न समझने के कारण उलझन में रहते हैं। प्रेम अर्थात स्वतंत्रता, मोह अर्थात बंधन और साथ ही दुख का एहसास। मैं प्रेम स्वरूप आत्मा हूं। प्रेम अर्थात प्रत्येक प्राणी मात्र के प्रति शुभ भावना, शुभ कामना। मैं आत्मा अपने आसपास के सभी मनुष्यों के प्रति प्रेम भरी दृष्टि रखती हूँ। हर एक परमात्मा की संतान है। किसी में कोई कमी भी है तो भी उसके प्रति मेरे प्रेम का प्रवाह रुकता नहीं, निरंतर प्रवाह। प्रेम करना ही मेरा आदि अनादि स्वभाव है। प्रेम में स्वयं को सराबोर अनुभव करें। अगर कोई मुझसे नफरत या घृणा भी करता है तो भी उसके प्रति मुझे प्रेम और शुभ भावना के वाइब्रेशंस ही देने हैं, क्योंकि यही मेरी शान है, यही मेरी आन है और यही मेरा असल स्वभाव है। मैं प्रेम स्वरूप आत्मा, प्रेम के सागर परमात्मा की संतान हूं। जैसा पिता वैसा बच्चा। मेरा हृदय विशाल है। इसमें मैं सभी को समा सकती हूँ। कोई पराया नहीं है। निरंतर प्रेम का प्रवाह प्रत्येक आत्मा तक जा रहा है।
यह प्रेम के प्रकंपन संसार की समस्त आत्माओं तक पहुंच रहे हैं और वे आत्माएं भी प्रेम स्वरूप का अनुभव करके आनंद अनुभव कर रही हैं। इस प्रकार इस प्रेम की डोर से मैं आत्मा समस्त आत्माओं से, समस्त संसार से जुड़ी हुई हूँ। सभी मेरे हैं, कोई पराया नहीं। मैं प्रेम स्वरूप आत्मा हूँ। ओम शांति।